देखें इन्हीं टर्मिनल जो इसकी केबल है वो जल गई है यहाँ से इसके टर्मिनल पे प्रॉमिस स्टार्टिंग रनिंग की जगह पे लगाते हैं नहीं भाई फिर इसको चालू करते हैं। ये एसी हमारे पास टॉप एयर का है। देखें जी ये इसकी स्टार्टिंग है और ये जो ब्लू कलर की है ये इसकी रनिंग है और ये जो वाइट है ये इसकी कॉमन है। ये ब्लू कलर की जो वायर है इसकी यहाँ पे लूपिंग होगी न्यूट्रल के साथ।